The takeoff welcome you all once again as we were discussing exemption from capital gain. In the last video I had discussed two section, that is section 54 and 54B. Today I am going to discuss another two section, that is section 54D and 54G. So I will start with section 54D first. So exemption under section 54D. It is available to any SEC. हम लोग ने देखा था section 54 and 54B में, which was available only to individual and HUF. But in this case, it is available to any SEC, whether it is company, firm, individual or HUF. Next is capital gain arises on compulsory acquisition of land and building forming part of industrial undertaking. That means जब government कोई भी land building which forms part of industrial undertaking compulsorily acquire कर लेता है, then the capital gain so arises will be exempted under section 54D. But some conditions are there, we will see it. Now asset should be held for more than 2 years. अगर 2 साल तक minimum हम उस asset का use करते हैं, then वो long term category में fall करेगा. Building के case में अगर depreciable building है, means every year we charge depreciation, then वो short term के category में भी fall करेगा. Moving ahead with the conditions. So conditions क्या क्या हैं? Land or building forming part of industrial undertaking is transferred and SEC has purchased or constructed land and building within a period of 3 years from date of compulsory acquisition. Means जो भी land and building transfer हुआ है, that should be form part of industrial undertaking. वो industrial undertaking के purpose से use हो रहा था. And SEC purchased or constructed whatever the new asset bought means purchase हुआ है, वो हमें 3 साल के अंदर ही purchase करना है, means transfer के 3 साल के अंदर, transfer that is compulsory acquisition के 3 साल के अंदर ही हमें new asset acquire करना है, and वो asset हमें use करना है किस चीज़ के लिए, for industrial purposes. Newly acquired land and building to be used for industrial purpose. And lock-in period means जो भी asset हम buy किए हैं, purchase किए हैं, वो हमें 3 साल के अंदर sell नहीं करना है और transfer नहीं करना है. कहाँ से 3 साल? Date of acquisition के 3 साल के अंदर हमें वो asset को transfer नहीं करना है. So now moving ahead with the exemption. What will be the amount of exemption? If the capital gain is less than the purchase amount, then the total capital gain will be exempted. And the if the capital gain is more than purchase amount, then the balance of capital gain after deducting the purchase cost will be taxable. That is, दोनों में से जो भी कम होगा वो हमारा exempt हो जाएगा. Capital gain और purchase cost. इन दोनों में से द लोअर ऑफ द टू विल बी एग्जेम्प्टेड. सी जी डी एस प्रोविजन कैपिटल गेन डिपॉजिट स्कीम विल बी सेम एज सेक्शन 54. मींस अगर हम अमाउंट को इन्वेस्ट नहीं किए हैं तो उस अमाउंट को हम सी जी डी एस अकाउंट में डिपॉजिट कर सकते हैं, एंड लेटर ऑन वी कैन यूटिलाइज द अमाउंट, देन ऑल्सो हमें एग्जेम्प्शन का बेनिफिट मिलेगा. टाइम पीरियड इज कब तक हमें वो अमाउंट यूटिलाइज करना है? बिफोर द रिटर्न फाइलिंग. कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ असेट ट्रांसफ़र बिफोर 3 ईयर्स. अगर हम 3 साल के अंदर अगर असेट जो भी परचेस किए हैं उसे ट्रांसफ़र या सेल ऑफ कर देते हैं, तो हमारा जो कैपिटल गेन एग्जेम्प्ट हो रखा है वो टैक्सेबल हो जाएगा. मीन्स द बेनिफिट विल बी विदड्रॉन. That's all in this section. We will move ahead with the next section, that is section 54G. Moving ahead with the next section,
एग्जेम्पशन अंडर सेक्शन 54G। ये किनको मिलता है? ये भी MESSE मीन्स कंपनी, HUF, इंडिविजुअल और फर्म। कब मिलता है? ऑन ट्रांसफ़र ऑफ असेट इन केस ऑफ शिफ्टिंग ऑफ इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग फ्रॉम अर्बन एरिया टू नॉन अर्बन एरिया और रूरल एरिया। किन असेट पर मिलता है? ओनली ऑन लैंड, बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी। मीन्स जब भी हम कोई शिफ्टिंग करते हैं फ्रॉम अर्बन एरिया टू रूरल एरिया में या नॉन अर्बन एरिया में, तब हमें ये सेक्शन का बेनिफिट मिलता है। किन असेट के ट्रांसफ़र पे? ऑन लैंड, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी। अगर हम फर्नीचर ट्रांसफ़र करते हैं, ऑल्दो फर्नीचर ट्रांसफ़र इज़ अलाउड बट ऑन परचेज ऑफ फर्नीचर दिस एग्जेम्पशन बेनिफिट कैन नॉट बी अवेल्ड। सो इन ये सिर्फ चार असेट पे हमें मिलता है। ट्रांसफ़र कैन बी इन एनी पीरियड, दस कैन बी शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। ये कोई भी टाइम में हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, एक साल के अंदर, दो साल में, तीन साल में, एनी टाइम। सो द कैपिटल गेन सो अराइजेज विल बी शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। नाउ मूविंग अहेड विद द कंडीशन, द असेसी इज़ रिक्वायर्ड टू री इन्वेस्ट द अमाउंट इन शिफ्टिंग ऑफ इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग फ्रॉम द अर्बन टू रूरल एरिया। ओके, द री इन्वेस्टमेंट इज़ टू बी मेड विद इन अ पीरियड ऑफ 1 ईयर बिफोर और 3 ईयर आफ्टर द डेट ऑफ ट्रांसफ़र। कब हमें असेट को परचेज करना चाहिए और री इन्वेस्ट करना चाहिए? 1 साल के बिफोर 1 ईयर और 3 ईयर आफ्टर द डेट ऑफ ट्रांसफ़र। दैट मीन्स जब भी हम असेट ट्रांसफ़र करते हैं, उससे 1 साल पहले अगर हम री इन्वेस्टमेंट कर दिए हैं, या फिर असेट ट्रांसफ़र के 3 साल के अंदर हम कोई री इन्वेस्टमेंट करते हैं, री इन्वेस्टमेंट हेयर मीन्स परचेज ऑफ लैंड, बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी फॉर इंडस्ट्रियल पर्पस, तब भी हमें सेक्शन 54G का बेनिफिट मिलेगा। नाउ लेट अस सी द अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन। अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन इज सेम एज ऑफ सेक्शन 54D, दैट इज इफ परचेज अमाउंट इज ग्रेटर देन कैपिटल गेन, देन द होल कैपिटल गेन अमाउंट विल बी एग्जेम्प्टेड, एंड इफ कैपिटल गेन इज ग्रेटर देन परचेज अमाउंट, देन द कैपिटल गेन आफ्टर डिडक्टिंग द परचेज कॉस्ट विल बी टैक्सेबल। CGDS provision will be same as of section 54, which I have already discussed. Consequences will be same of section 54. That means if the asset is transferred before 3 years, then the capital gain so exempted will be taxable. अगर हम 3 साल के अंदर जो भी हम purchase किए हैं asset, claiming the exemption, अगर sell off कर देते हैं 3 साल के अंदर ही, तो हमारा capital gain जो भी एग्जेम्प्ट हुआ है वो हमारा टैक्सेबल हो जाएगा। सो दिस इज़ ऑल फॉर सेक्शन 54G। आई विल बी डिस्कसिंग द अदर सेक्शन ऑफ 54 सीरीज़ इन माई नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।